55 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا عالم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل ناظرین اکرام السلام علیکم ربانی اسکالر یوٹیوب چینل پر ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتا ہوں میں ہوں رضوان ربانی اور آپ دیکھ رہے ہیں ربانی اسکالر یوٹیوب چینل ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارا اپنا چینل علمی اور ادبی تعلیمی لیول پر انتہائی فعالیت کے ساتھ جو ہے وہ سرخروئی کے ساتھ جو ہے وہ کامیابی سے جاری و ساری ہے آج الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم جس شخصیت کو یہاں پر آپ کے سامنے پیش کرنے کی جسارت کر رہے ہیں اس شخصیت کا نام نامی اس نگرانی جو ہے وہ انصاری اخلاق احمد ہے۔ انصاری اخلاق احمد سر ایسے تو ہمارے ساتھیوں میں شمار ہوتا ہے ان کا، لیکن فی الوقت جس پوزیشن پر جس عہدے پر آپ کا انتخاب ہوا ہے وہ ہے رائل یونیورسل اسکول عبد المطلب کیمپس میں، یہاں پر یہ اسکول جاری و ساری ہے جو کہ سی بی ایس سی پیٹرن پر مشتمل ہے۔ میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ الحمدللہ ہمارے انصاری اخلاق سر جو ہے وہ اس اسکول کے پرنسپل شپ کے عہدے پر جو ہے وہ براجمان ہے۔ میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں سر، ایک زبردست شخصیت کے مالک، انگلش زبان پر زبردست کمانڈ رکھنے والا شخص، اور ایک عرصے سے چاہے وہ نرسری لیول پر ہو، چاہے وہ انگلش اسپیکنگ کے لیے ہو یا پھر اپنی کوچنگ کلاسز کے حوالے سے ہو، انصاری اخلاق سر کا ایک نام شہر عزیز مالیگاؤں میں لیا جاتا ہے، لیا جاتا رہے گا، ایسی ہماری نیک خواہشات ہے۔ میں آپ کو سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا کہ آپ جو ہے مالیگاؤں شہر کے ایک ایسے تعلیمی کیمپس سے جڑے ہیں جو تعلیمی کیمپس کا ایک اپنا مقام ہے اور وہ اپنی ایک کوشش میں سرگرما ہے۔ سر میں آپ کو گلدستہ پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کرتا ہوں، یقیناً دل جو ہے بار بار ہو رہا ہے کہ ایک صحیح شخص اپنی صحیح پوزیشن پر یہاں پر آج موجود ہے۔ میں اپنی جانب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ سر میں گزارش کرنا چاہوں گا آپ سے کہ میں تو آپ کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں، شہر کے بیشتر طلبہ و طالبات آپ سے واقفیت کرتے ہیں، لیکن چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہمارے جو ناظرین بیرون شہر کے ہیں اور جو ہماری ساری تعلیمی جو ساری چیزیں وہ دیکھتے رہتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ ان کو بھی میں آپ کا تعارف پیش کروں۔ تو عذرائے کرم آپ سے گزارش ہے کہ ایک مختصر سا تعارف، آپ کا ایجوکیشنل کوالیفیکیشن، آپ کے جو تجربات رہے ہیں شہر عزیز مالیگاؤں میں، اور آپ نے کہاں کہاں کن کن اداروں میں جو اپنی خدمات پیش کی، اور آج جس عہدے پر آپ پہنچے ہیں، تو یہ ایک مختصر سا تعلیمی سفر جو آپ ہمارے ناظرین کے سامنے پیش کریں۔ بہت بہت شکریہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اور اس کے بعد رضوان ربانی سر میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے پاس آئے۔ ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں ایک پرائمری ایجوکیشن کارپوریشن سے حاصل کرنے کے بعد مالیگاؤں ہائی اسکول سے تعلیم حاصل کی ہے، اور یقین جانیے جس وقت ہم لوگ پڑھائی کرتے تھے ہمارے پاس پورے وسائل نہیں تھے کہ ہم اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکتے۔ آج تو معاملہ الحمدللہ بہت اچھا ہو گیا ہے، مالیگاؤں میں بڑی بڑی کالجز آ گئی ہیں، سینئر کالجز ہیں، پروفیشنل کالجز ہیں۔ مالیگاؤں ہائی اسکول سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد 11ویں 12ویں میں نے مالیگاؤں ہائی اسکول سے کیا، کافی محنت وہاں کے اساتذہ نے مجھ پر کی، پھر بی اے کا سفر شروع ہوا سٹی کالج سے، اور ایم اے ہم نے ایم ایس جی کالج سے پورے کیے۔ ماشاء اللہ ہمارے بہت سارے دوستوں نے ہمارے ساتھ دیا اس تعلیمی سفر میں۔ پھر اس کے بعد بی ایڈ میں نے سردار کالج سے کیا، اور ایم ایڈ کے لیے ہم جو ہے اورنگ آباد کی طرف رجوع ہوئے، اور وہاں سے ایم ایڈ کمپلیٹ کرنے کے بعد چند سال جو ہم نے سردار کالج آف ایجوکیشن کے اندر خدمات دی ہماری۔ اس کے بعد پھر اے ٹی ٹی کے اندر جب ڈی ایڈ کالج شروع ہوا تو 2-3 سال ہم وہاں پر بھی اپنے خدمات دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آدی ناتھ انگلش میڈیم اسکول میں بھی کچھ مہینوں تک ہم نے درس و تدریس کے فرائض انجام دیے۔ اسی دوران ہم بچوں سے، چونکہ بہت دنوں شروع سے ہی مجھے انگلش سے بہت شغف تھا، اور آئی واز اے گریٹ لور آف انگلش، میں نے آئی ٹرائیڈ ویری مچ ٹو لرن انگلش بیکاز آئی واز فرام انگلش اردو میڈیم اسکول اینڈ دیر واز اے کریز آف لرننگ انگلش ان آور ٹائمس۔ تو لوگ یہ سوچتے تھے کہ ہاؤ از اٹ پاسبل وین دیر از نو انوائرمنٹ ان انگلش، people in Malegaon, they don't know English, they even teachers, they don't speak, how can we learn?
सो हम लोग जो है इस माहौल में रहते हुए अल्हम्दुलिल्लाह वी वर्क दैट आर सी फॉर वी डिडंट लर्न आवर सेल्फ बट वी स्टार्टेड टीचिंग टू अवर कम्युनिटी. तो नियर अबाउट इट हैज बीन 15 इयर्स टू 16 इयर्स टू सर्व दिस सिटी ऑफ पालघर. 16 से 17 साल हो गए, 18 साल तकरीबन बच्चों को दर्श तदरीस से और बच्चों को मैंने बहुत इंग्लिश सिखाया. ग्राउंड लेवल पे बच्चों के साथ काम करने का अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जेन्युइन आई हैव जेन्युइन कहना चाहिए कि एक्सपीरियंस है मुझे कि हाउ टू टीच स्टूडेंट्स और टू स्पीक एंड टू लर्न एंड अंडरस्टैंड इंग्लिश. ये सफर खत्म हुआ, बहुत सारे तकालीफ भी आई सफर में, लेकिन हमने हिम्मत नहीं हारी, बीमारियों का भी सामना करना पड़ा, कोई मसला नहीं, लेकिन हमारा अज़्म पहले भी था आज भी है कि हम कौम के लिए करते रहेंगे. और ये बच्चों के ही तो फैज से अल्लाह ताला ने इतनी अच्छी जगह पर पहुँचाया, उनके हमें उन बच्चों का शुक्र गुजार करता हूँ जिन्होंने आज तक हमें अपनी नेक दुआओं में याद रखा. सबसे ज़्यादा माँ बाप और हमारी फैमिली के बाद अगर मुझ पर किसी के दुआओं का असर लगता रहता है तो मैं अक्सर इसका क्रेडिट हमारे तलबा को देता हूँ जिनको हमने बहुत ऑनेस्टली पढ़ाया. हमसे पढ़े हुए बच्चे आज डॉक्टर टीचर्स इंजीनियर्स पढ़ते हैं, उस वक्त बहुत खुश हो गए जब रास्ते में मिलकर वो सिर्फ सलाम भी कर देते जो आज ये माहौल नहीं दिखता है. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो बाकी है, ये कह सकते खत्म नहीं हुए हम चाहें. इसके बाद ये सफर जो हम इसी माहौल में काम कर रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह, इसी दौरान हमारे रिजवान मुतल्लिब सर से मुलाकात हुई. सर के मिलन सारी खाकसारी को देखकर बहुत मुतासर हुआ मैं और सर के एक प्री किड्स यूनिट शुरू हुआ. सर ने उसकी जिम्मेदारी हमें दी कि सर आप रॉयल किड्स का जो संभालिए. दो सालों से अल्हम्दुलिल्लाह वो जारी सारी है और उसके बाद फिर सर की इमा पर सर की कहने से रिक्वेस्ट कर रहे हैं. ये जिम्मेदारी का तो हम हकदार नहीं है, बस अल्लाह ताला हमसे ले ले रहा खिदमत और बेशक उसकी इजाज़त के बगैर कुछ मुमकिन नहीं. रिजवान मुतल्लिब सर है, रेहान सर है और स्टाफ के दीगर असातिज़ा हैं, हमारे टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ है. यहाँ उन्होंने बहुत हमारी हौसला अफजाई की और इस जिम्मेदारी को दी. आज अल्लाह तबारक तआला का बड़ा एहसान है कि हम यहाँ पर गए रॉयल यूनिवर्सल स्कूल के प्रिंसिपल के अहदे पर फाइज हुए और फिर से हम अल्लाह का शुक्रगुजार हैं कि अल्लाह ताला ने इस इज्जत को हमें बख्शा है. हम पूरी उम्मीद के साथ ये कह सकते हैं और पूरी हिम्मत के साथ कहते हैं कि जितना भी बन सकेगा तन से मन से धन से जैसे भी होगा हम इस अदारे के लिए रात और दिन मेहनत करने के लिए तैयार हैं. बस हमें सिर्फ कोऑपरेशन चाहिए. अल्लाह ताला से दुआ है कि वालदैन से कोऑपरेशन चाहिए, स्टाफ से कोऑपरेशन चाहिए और इंशाल्लाह इट इज़ अ टीम वर्क, नॉट अ सिंगल मैन आर्मी हम नहीं कह सकते, इट्स अ टीम वर्क, उसके बगैर ये नहीं है. मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ सर, हमारी ख्वाहिशात आपके साथ हैं. यकीनन आपने जो जिस अंदाज से अपना तालीमी सफर अपने तजुर्बात को यहाँ पर बयान किया है ये एक बड़ी बात है कि 15-16 साल का अरसा जो है वो तालीमी शोबे में लगाने के बाद हम एक डायनामिक इस पे चेयर पर बैठते हैं और प्रिंसिपल का ओहदा हमें मिलता है और एक अच्छी स्कूल जो कि मालेगांव शहर की अव्वलीन CBSE पैटर्न स्कूल है और इस स्कूल में जहाँ शहर के बच्चे आ रहे हैं वही बैरून शहर के बच्चे भी बैरून शहर के पेरेंट्स भी जो है हमारी तरफ रगबत कर रहे हैं, ये खुशाइन बात है. और उन्हें अगर इस तरह के प्रिंसिपल मुयसर आ जाते हैं जिनका एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन है वालदैन से सरपरस्त अज़्ज़ाद से बच्चों से तो यकीनन यहाँ पर जो है बच्चों को कुछ ना कुछ अच्छा सीखने को और कुछ ना कुछ बेहतर सीखने को मिलेगा. लेकिन एक ख्वाहिशात आपके साथ है सर, मैं जानना चाहूँगा कि आपकी स्कूल की जो फैसिलिटीज हैं वो क्या है और उसके अलावा आपकी स्कूल में जो दर्स व तदरीस का तरीकाकार है, जो आपका स्टाफ है, तो इसके ताल्लुक से थोड़ा मुख्तसर. मैं सर आपको बता दूं तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूं रिजवान मुतल्लिब सर को, रेहान सर को, इन्होंने गांव के नब्ज पर हाथ रख दिए कि अभी तक CBSE बोर्ड और नदी के उस पार स्कूलें चला करती थी, हमारे बच्चों को उनके इलाके में जाना पड़ता था और बहुत सारे मजहबी मसाइल पेश होते थे, जैसे हमारे बच्चों को नमाज वगैरह का मसला आ जाए, फिर कुछ रसूमात है कुछ त्यौहार मनाने में दुश्वारियाँ आती थी. हमारे हिंदू भाइयों के त्यौहार अलग होते हैं, हम उन त्यौहार को मना नहीं सकते, कुछ हमारे मजहबी मसाइल होते हैं. और इसके अलावा CBSE पैटर्न बनाने में जो इन्होंने मेहनत की है उसके पीछे कुछ राज है और वो राज ये है कि भाई अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते हैं, चाहे वो UPSC हो, MPSC हो या फिर जो अभी नीट है, JEE है, अगर इनके आप सिलेबस देखेंगे सर तो वो ये रहे कि हम लोग महाराष्ट्र बोर्ड को स्टडी करते हैं और एग्जाम देते हैं हमें नेशनल लेवल का, यानी हमारी स्टडी स्टेट लेवल की होती है और एग्जाम देना है नेशनल लेवल का, तो कहीं ना कहीं ये खिलाफ हो जाता है पढ़ाई का
कि स्टेट बोर्ड की पढ़ाई, यानी आप ये ले लीजिए कि हम जो है देहाती पढ़ाई करके शहरी एग्जाम लेना चाहते हैं, तो ये पॉसिबल नहीं है। ये एक ब्रिज था, ये गैप था कहना चाहिए। इस गैप को रिजवान मुतल्लिब सर की मेहनत से अल्हम्दुलिल्लाह सीबीएसई पैटर्न में सीबीएसई स्कूल को स्टार्ट करके पूरा किया गया है। मैं आपको बिल्कुल ईमानदारी के साथ ये कहता हूँ कि अगर हमारे बच्चों को फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही अगर हम सीबीएसई पैटर्न से पढ़ाएंगे तो मैं आपको कहूँगा हमारे बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट में नीट का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हैं, क्रैक कर सकते हैं, JEE को क्रैक कर सकते हैं। क्योंकि हम लोग देखते हैं महाराष्ट्र बोर्ड का सिलेबस अलग होता है, स्टेट बोर्ड NCERT का सिलेबस अलग होता है, और ये जितने पेपर्स होते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के, इनका जो पेपर पैटर्न होता है, मैं वालदैन से फिर बताना चाहूँगा कि आप ध्यान रखो कि अगर आप अपने बच्चे को JEE के लिए तैयार करवाना चाहते हैं फ्यूचर में, या फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए उनको प्रिपेयर कराना चाहते हैं फ्यूचर में, तो अभी से आपको प्लानिंग शुरू करना पड़ेगी। और CBSE के अलावा बेस्ट ऑप्शन आपके पास कोई नहीं है हमारा देश में, तो आप सेकंड से या थर्ड से अपने बच्चों को अगर आपने उर्दू मीडियम में दाखिल भी कर दिया तो नो डाउट हमारे यहाँ पे CBSE पैटर्न में जो हमारी फैसिलिटीज है, हम उर्दू मीडियम के बच्चों को भी एडमिशन दे रहे हैं और उनको स्पेशल मेहनत करके उनकी इंग्लिश को इम्प्रूव किया जाता है ताकि उनका जो मीडियम का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। हमारा स्टाफ अलहमदिल्ला मालेगांव का ही स्टाफ इसलिए लिया गया है कि मालेगांव के टीचर्स मालेगांव के बच्चों को जितनी अच्छी से समझ सकते हैं बाहर के लोग नहीं समझ सकते हैं। अलहमदिल्ला टीचर्स बहुत क्वालिफाइड हैं। आप अगर आप यहाँ विजिट कीजिए, मैं पेरेंट्स से गुजारिश करूँगा कि आप विजिट कीजिए, हमारी लैब देखिए, अप टू डेट लैब मिलेगी, कंप्यूटर लैब है और साइंस लैब है, लाइब्रेरी है, एवरीथिंग इज अप टू डेट एंड फुलफिलिंग द टुडेज डिमांड ऑफ द स्टूडेंट्स। बहुत अच्छा है, हमारे पास डिजिटल बोर्ड है, माशाल्लाह स्मार्ट बोर्ड है, हमारे टीचर्स स्मार्ट बोर्ड की मदद से टीचिंग करते हैं और बहुत सारी फैसिलिटीज है। एक्सपर्ट टीचर्स के हम लोग हमारे यहाँ पे वक्तन फोक्तन जो सब्जेक्ट टीचर है उनको इन्वाइट करते हैं, एक्सपर्ट टीचर्स को बच्चों के रहनुमाई करते हैं। लास्ट टाइम हमने सेकंड इंजीनियर साहब को बुलाया और बच्चे बड़ी तादाद बच्चों के वहाँ पर हाजिर है, इनको रहनुमाई की। तो CBSE पैटर्न को ही फॉलो कीजिए, मेरी बड़ी रिक्वेस्ट है वालदैन से कि आप पहले से, हम लोग CBSE को क्या समझते हैं सिर्फ इंग्लिश मीडियम, बाकी ऐसा नहीं है। CBSE एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और इसके पीछे राज ये है कि भाई अगर हम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए या बच्चों को नीट JEE के लिए तैयार करना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा सिर्फ और सिर्फ CBSE बोर्ड के ही स्कूल में अपने बच्चों को दाखिल करें। मैं महाराष्ट्र बोर्ड को बुरा नहीं बोलता, वो अपनी जगह है लेकिन इसकी अपनी जगह अहमियत है, इसे हम नज़र हटा नहीं सकते। बहुत ही बेहतरीन जवाब यहाँ पर हमारे इखलाक सर ने यहाँ पर दिया, और कैंपस के ताल्लुक से, स्टाफ के ताल्लुक से, अपने स्कूल के ताल्लुक से, और बिलखसूस स्कूल के जो जिम्मेदारान हैं रिजवान अब्दुल मुतल्लिब सर, मुझे याद पड़ता है कि उनके वालिद ग्रामी जो हैं मरहूम अब्दुल मुतल्लिब सर ने इस कैंपस को बनाने का ख्वाब जो है वो देखा था, लेकिन रिजवान सर जो है वो इस ख्वाब की ताबीर बनकर जो है वो सामने आते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरा एक बड़ा कैंपस जो है मालेगांव शहर में यहाँ पर हमको देखने को मिलता है। सर मैं चाहूंगा कि आप इस कैंपस के ताल्लुक से थोड़ा सा एक रोशनी डालें कि इस कैंपस में जहाँ रॉयल स्कूल जो है वो जारी है, तो इसी के साथ साथ और मजीद क्या क्या यहाँ पर। मुझे इतना नहीं मालूम था लेकिन जब मैं ज्वाइन किया तो सर ने जो हिसाब से मुझे इन्फॉर्मेशन दी तो मैं बहुत ही ज्यादा है ना मुतासिर हुआ कि ये कैंपस जब डिफॉर्म यहाँ पे लाया गया था 2007 या 6 में आए तो वो पहला साल था, और सर ने बताया कि सिर्फ 6 to 7 स्टूडेंट से डिफॉर्म स्टार्ट हुआ है, और आज अल्हम्दुलिल्लाह आप आएंगे जब एक बिल्डिंग थी, आज मेरे हिसाब से जो मेरा मुशाहिदा रहा है यहाँ पे तकरीबन 8 to 9 बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स तैयार हुए, बिल्डिंग बन गई अलग अलग में। हमारे यहाँ पे फिजियोथेरेपी है, डी फॉर्म है और BUMS कॉलेज भी है अल्हम्दुलिल्लाह, और सर ने अभी 2-3 कॉलेजेस और हमारे आने वाले हैं वो अंडर प्रोसेस है। हमारी ख्वाहिश ये है कि बस ज्यादा से ज्यादा हमारी उम्मत को फायदा हो हमसे, हमारे कौम के बच्चे बाहर जाते हैं लाखों रुपया खर्च करना पड़ता है, डोनेशन बड़ा अमाउंट वालदेन की कमाई का डोनेशन के नाम पर खर्च हो जाता है, अगर हम अपने बच्चों को हमारे कैंपस में सहूलत दे दें तो वो उतना पैसा भी बच जाएगा और अपने गांव में वो सहूलत मिल जाएगी। तो बहुत कोशिशें सर की, रिजवान मुतल्लिब सर, रेहान सर की इतनी कोशिशें कि ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रोफेशनल कॉलेजेस हैं हम अपने गाँव में लाएँ हमारे बच्चों को उससे फायदा। और एक और बड़ी बात सर कि यहाँ पर माशाल्लाह गरीब बच्चों के ऊपर स्पेशल ध्यान दिया जा रहा है, जो स्कॉलर बच्चे हैं अगर वो गरीब हैं और वो स्कॉलर हैं
तो मैं आपको बताता चलूं, अगर आपको कोई दूसरे मसाइल आते हैं, दरपेश आते हैं, तो आप हमारे स्टाफ से मिलिए, हम मुतल्लिफ सर रिजवान सर से बिलखसूस मिल सकते हैं ज़ाती तौर पर। सर बहुत डाउन टू अर्थ है, अगर आपका जो भी मसला हो, फाइनेंशियली मसला हो, बच्चा बहुत शार्प है या फाइनेंस का कोई प्रॉब्लम, आप हमारे लोगों से मिलिए, इंशाल्लाह वो आपको जैसे भी रहेगा मदद करेगी इंशाल्लाह ताला। हमारे यहाँ जो VMS कॉलेज चलता है उसको अलामी मेडिकल कॉलेज के नाम से जाना जाता है, और हर महीना अलहमदिल्ला हजामा कैंप हमारे यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट पर मुनक्किद किया जाता है, तो वो भी लोगों को काफ़ी फायदा होता है। मुख्तलिफ मेडिकल कैंप भी लगाए जाते हैं, बहुत अच्छी खिदमात है इस अदारे की। बस हम ये चाहते हैं कि गाँव के लोग, हमारे मालेगाँव के लोग इसकी कदर करें, ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन करें, इंशाल्लाह इसका जो है रिजल्ट बहुत जल्द सबके सामने आएगा। यकीनन बहुत ही कैंपस के ताल्लुक से बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन मालूमात जो है हमारे क्लासर ने दी। सर मैं चाहूंगा आपसे कि आप ये अपनी जो यूनिवर्सल स्कूल है जो सीबीएसई पैटर्न की, इसका आगाज कब हुआ और अभी तक कितने बैचेस जो है वो यहाँ से निकल चुके हैं और किस तरह से कितनी क्लासेस यहाँ पर जारी है वो भी बताएं। सर रॉयल यूनिवर्सल स्कूल जो है 2021 में स्टार्ट हुई, इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ और बहुत कम बच्चों से हमने शुरू किया था, लेकिन मेहनत करते रहे सब असातिज़ा, हेडमास्टर और चेयरमैन साहब, अभी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी तादाद है। पहले तो हमारे पास चुनिंदा क्लासेस थी, लेकिन इस साल फर्स्ट टू टेंथ तक हमारे पास क्लासेस है क्या? और लास्ट ईयर जो हमारे पास था तो पहला बैच था 10वीं का, और उस बैच में मैं आपको बता दूँ कि पहली मालेगाँव की नदी की इस तरफ की स्कूल है जिसको CBSE बोर्ड से 10वीं का एग्जाम देने का शर्त क्या बात है, बहुत बहुत। और हमारे दो बच्चे थे अब्दुल अजीज और अब्दुल्ला जुबैर, ये दोनों बच्चों ने, ये पहले मालेगांव के अव्वलीन तलबा हैं जिन्होंने CBSE बोर्ड का सर्टिफिकेट हासिल किया। मुस्लिम में इस तरफ नदी किस तरफ से, अभी तक नदी को उस तरफ से बहुत सारे लोगों ने, लेकिन ये और हम लोगों को इस बात का शर्फ हासिल है कि हमारे स्कूल मालेगांव में अव्वलीन मुस्लिम CBSE पैटर्न के स्कूल है, बहुत मुबारकबाद। जहाँ पर हमारे प्रिंसिपल अंसारी अखलाक सर को मुबारकबाद कि इस ओहदे पर आप विराजमान हैं और एक अच्छा एक्सपीरियंस लेकर जो है वो एक अच्छा यहाँ पर कुछ देने के लिए तैयारी दिखा रहे हैं। साथ ही साथ इनके चेयरमैन जो है रिजवान अब्दुल मुतल्लिब सर, इनको भी ढेर सारी मुबारकबाद, ढेर सारी नए ख्वाहिशात के एक बेहतरीन पुराज़ नौजवान हौसलामंद शख्सियत के मालिक हैं। आपसे भी देरीना मरासिम रहे, देरीना ताल्लुकात रहे हैं, वहाँ पर जो शहर में जो हाई स्कूल और प्राइमरी और डीएड कॉलेज जो जारी है उसमें भी विजिट हुई, उसमें भी देखने का शर्फ हुआ कि किस तरह से जो है तलबा की तालीमी प्यास को, इल्मी प्यास को बुझाने का काम जो है एक अरसे से इस खानवादे की जानिब से और इस कैंपस की जानिब से वो जारी है, और यहाँ पर शहर से दूर एक वसी व अलीज जगह पर जो एक कैंपस बनाया गया है, और यकीनन मालेगांव शहर के लिए ये नेमत गैर मुतरक्कबा जिसे हम कहेंगे ये उसकी बेहतरीन मिसाल है, नादिर नमूना है। हम हमारी तरफ से ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। मैं सिर्फ हमारे अखलाक सर को मुबारकबाद पेश करने के लिए यहाँ पर आया हुआ था और इनके जो अजायम हैं, इनके जो हौसले हैं, इस पर हमको गुफ्तगु करना था, लेकिन एक तरह से जब कैंपस में यहाँ पर आना हुआ तो कैंपस को देख कर आँखें खैरा हो गई और बहुत यानी दिल से दुआएँ निकल रही हैं रिजवान अब्दुल मुतल्लिब सर के लिए भी, उनके बिरादर असगर रिहान मुतल्लिब सर के लिए, और साथ ही साथ यहाँ के जो स्टाफ मेंबरान हैं, जो इसके हर यूनिट्स के जो प्रिंसिपल हजरात हैं और उनके जो स्टाफ मेंबरान हैं, नॉन टीचिंग स्टाफ है, सभी के लिए मैं अपनी जानिब से जो है ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ। और एक आखिरी सवाल मैं अंजाद इखलाक सर से करना चाहूँगा कि सर आज आप इस पोजिशन पर हैं, इस चेयर पर हैं, और किसी भी चेयर की जिम्मेदारी, एक चेयर पर्सन की जो जिम्मेदारी होती है आप उसे बखूबी वाकिफ हैं, तो आप अपने असाइन बताएं कि आप इस स्कूल को किस बुलंदियों पर देखना चाहेंगे और उसके लिए आपको क्या क्या करना होगा। हम तो सर देखो यही चाहेंगे, हमारे सारे स्टाफ से मेरी रिक्वेस्ट है कि ये एक सिंगल मैन का काम नहीं है कि इतने बड़े अदारे को चला लेना, यह टीम वर्क के बगैर इम्पॉसिबल होता है, और हमारे अजाम ये हैं कि भाई हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को CBSE बोर्ड में बिठाएं, और CBSE पैटर्न जो है राइज नहीं है हमारे मुस्लिम एरियाज में, उसको राइज करें। हमारा मिशन यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे CBSE बोर्ड से बैठे और एग्ज़ाम दें। उसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही है कि हम जो CBSE पैटर्न फॉलो करने को जो गए वो यही है कि
यही सिलेबस होता है जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में फॉलो किया जाता है, और हम उसको समझते ही नहीं। अगर हम उसको समझ लेंगे तो फिर जो बाकी राह ही हमारे खुल जाएगी। जैसे हम लोग रोते हैं कि भाई कॉम्पिटेटिव एग्जाम हमारे बच्चे नहीं बैठते, वजह ये कि जब वो सिलेबस देखते हैं तो डर जाते हैं कि ये क्या सिलेबस है। वजह यह है कि हमने उनको दिखाया ही नहीं है सिलेबस। जब हम उनको दिखा चुके रहे हैं, पढ़ा चुके रहे हैं, तो उनका वो डर निकल जाएगा, फिर वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, नीट के लिए, JEE के लिए तैयार हो जाएगी। और एक खूबसूरत कैंपस एक अच्छी कहना चाहिए मेहनत के साथ हम बनाने की कोशिश करेंगे। ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे यहाँ से बैठे और ज्यादा अच्छे नंबर से पास हो, यही हमारी कोशिश रहेगी, है ना सर। और मैं आखिरी दो लफ्ज कहकर अपनी बात खत्म करूँगा कि हमारे यहाँ पे रॉयल यूनिवर्सल स्कूल में एडमिशन अभी भी ओपन है। जो वालदैन ख्वार हैं अपने बच्चों का दाखिला कराने के लिए, मुझसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। लिंक में मेरा फोन नंबर भी सर आपको दे देंगे, आप मुझसे डायरेक्ट भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, या जो हमारे इसातिज़ा यहाँ काम कर रहे हैं अगर आपके रिलेशन में, आप उससे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। किसी भी तरीके का मसला हो, कोई प्रॉब्लम हो, बिल्कुल वी आर ओपन टू सॉल्व योर प्रॉब्लम एट एनी टाइम, यू कैन कॉन्टेक्ट अस। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत मुबारकबाद और पेश भी शुक्रिया आपका सर। यकीनन इस स्कूल से जो है हमें इस्तेफादा करना चाहिए। आप प्रिंसिपल साहब से रब्ता कर सकते हैं, स्टाफ इमरान से रब्ता कर सकते हैं, और सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं। शहर से दूर होने पर यहाँ पर बस का नज़्म भी किया गया है, और बेहतरीन सारे यानी हायर लेवल के जितने भी लाजमात हैं, जदीद टेक्नोलॉजी से लैस ये पूरा स्कूल यहाँ पर जारी हो सारी है, हमारी नई ख्वाहिशात है। शुक्रिया, खुदा 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल, रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।